हे गाइस, वेलकम बैक टू क्लैरियन कंप्यूटर्स एंड आज हम लेकर आ चुके हैं एक 1.6 लाख रुपीस का कमाल का पीसी बिल्ड। अगर आपका भी प्लान है एक ऐसा पीसी बिल्ड करने का जिसके अंदर आपको अच्छा सीपीयू, अच्छे कंपोनेंट्स यूज़ करना है एंड बाद में जाके एक अच्छा ग्राफिक कार्ड ऐड करना है, देन आप एक ऐसा पीसी बिल्ड कर सकते हो। बाय द वे, ये पीसी भाई देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और अगर आपको ऐसा पीसी हमसे ऑर्डर करना है ना, आपको हमारा जो नंबर मिल जाएगा ऊपर, एंड साथ ही साथ अगर आपको हमारे शोरूम पे आके ऐसा पीसी बिल्ड करना है हमसे, तो आप वो भी आ सकते हो। हमारे शोरूम का एड्रेस है, मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर। और हमारा एक वेबसाइट भी है जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। और वहाँ पे भाई आपको काफ़ी कमाल के प्राइस के ऊपर काफ़ी कमाल के कंपोनेंट्स, पीसी कंपोनेंट्स मिल जाते हैं। तो और अगर आपको ऐसे वीडियोस देखने पसंद है, गेमिंग पीसीज के ऊपर ऐसे सुंदर सुंदर गेमिंग पीसीज के ऊपर वीडियोस देखने पसंद है, चैनल को ज़्यादा कुछ नहीं करना, सब्सक्राइब करना है और साथ ही साथ दबाना बेल आइकन को, ताकि आपको मिल जाए ऐसे ही वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले। अब करते हैं हमारे वीडियो को स्टार्ट। तो जल्दी से एक बार देख लेते हैं कौन से कंपोनेंट्स को हमने इस वाले पीसी बिल्ड के अंदर यूज किया है। सबसे पहला हमारा कंपोनेंट है इंटेल का कोर i7-12700K, जो कि काफ़ी बेहतरीन प्रोसेसर है इंटेल 12th जनरेशन का। एंड ये आपको यहाँ पे गेमिंग, एडिटिंग, स्ट्रीमिंग, आपको यहाँ पे कोडिंग करना है, प्रोग्रामिंग करना है, हर एक तरीके के वर्कलोड के अंदर बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के दे सकता है। और इस प्रोसेसर को हमने यहाँ पे पेयर किया है ASUS ROG Strix Z790F गेमिंग वाईफाई मदरबोर्ड के साथ में, जो कि काफ़ी कमाल का मदरबोर्ड है। बहुत ही कमाल के VRM सेक्शन के साथ में आ जाते हैं, PCI 5.0 के साथ में आता है और इसके साथ में आपको यहाँ पे Wi-Fi 6E, ब्लूटूथ जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। और इसके अलावा ये जो बोर्ड है ना, देखने में बहुत ही बढ़िया लगता है। और ऑब्वियसली ये एक DDR5 बिल्ड है, DDR5 बोर्ड के साथ ही हम यहाँ पे बिल्ड कर रहे हैं। और यहाँ पे जो DDR5 बिल्ड है, इसके अंदर हम यूज़ कर रहे हैं मेमोरी कॉर्सर का डोमिनेटेड प्लैटिनम RGB, जो कि है 6000 मेगाहर्ट्ज़ का रैम स्टिक। और हम यहाँ पे 32 GB का रैम यूज़ कर रहे हैं, जो कि काफ़ी एक ब्राइट रैम है, देखने में बहुत ही ज़्यादा कमाल का लगता है एंड काफ़ी कॉस्टली भी है। और ये यहाँ पे जो रैम आप देख रहे हो, ये 16x2 के पेयर में आता है, तो काफ़ी बढ़िया लगता है एंड हमारे इस बिल्ड के लिए ये रैम काफ़ी एक परफेक्ट चॉइस रहने वाला है। इसके अंदर जो SSD हम यूज़ कर रहे हुए किंगस्टन का KC3000 512 GB का NVMe SSD, जो कि PCI Gen 4.2 का NVMe SSD एंड काफ़ी कमाल के लेवल का स्पीड यहाँ पे ऑफर कर देता है। और इसी के अंदर हमारा मतलब ये हमारा प्राइमरी स्टोरेज है, तो इसके अंदर हमारा सिस्टम रहने वाला है। और जो सेकेंडरी स्टोरेज है ना, उसके अंदर यूज़ किया है सीगेट का बैराकूडा 2 टेराबाइट का हार्ड ड्राइव, जो कि इस सिस्टम के अंदर यूज़ किया जाएगा। और उसके अंदर आपके जो बाकी के फाइल्स हैं, जो लार्ज फाइल्स हैं, उनको स्टोर किया जाएगा। इस बिल्ड को पावर अप करने के लिए यूज़ किया है कॉर्सर का RM850E, जो कि आता है ATX 3.0 पावर केबल के साथ में। और जी हाँ, हमने यहाँ पे कोई भी ग्राफिक कार्ड यूज़ नहीं किया है, लेकिन इन फ्यूचर जाके यहाँ पे ग्राफिक कार्ड ऐड करने वाला है। दैट इज़ वाई हमने यहाँ पे 850 वाट का पावर सप्लाई यूज़ कर रहे हैं। फुल्ली मॉड्यूलर पावर सप्लाई काफ़ी कमाल का है इस बिल्ड के अंदर। ये जो हमारे क्लाइंट हैं, ये यहाँ पे एक RTX 4070 Ti या फिर RTX 4080 ऐड करने वाले हैं, तो उस हिसाब से ये एक फ्यूचर इन्वेस्टमेंट है। और हमारे इस बिल्ड को पावर अप करने के लिए ये पावर सप्लाई काफ़ी सफिशिएंट ऑप्शन रहने वाला है। और i7-12700 को कूल करने के लिए यूज़ किया जा रहा है कूलर मास्टर का ML360 इल्यूजन, जो कि एक 360 mm का एयर लिक्विड कूलर है और हमारे इस प्रोसेसर को हेल्प करेगा कूल करने में और ऑप्टिमल टेम्परेचर्स को मेंटेन करने में। देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पे कूलर मास्टर के हेलो फैंस के साथ में ये आता है ये कूलर, और ओवरऑल बहुत सुंदर लगता है और परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है फॉर दी प्राइस। और इस बिल्ड को यहाँ पे डेकोरेट करने के लिए यूज़ करें कूलर मास्टर का LED ट्यूब स्लीव A1, जो कि हमारे इस लिक्विड कूलर के ट्यूब के ऊपर लगता है। और RGB है, ARGB है, इसको आप कस्टमाइज कर पाओगे, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा कमाल का लगता है। और इसके साथ में इस बिल्ड के अंदर हम लोगों ने लियानी का केस है, तो काफ़ी सारे फैंस को तो ऐड करना ही है, तो इसलिए हमने यूज़ किया है कूलर मास्टर का MF120 हेलो फैन के 2 किट का यूज़ किया है। एक किट के अंदर आपके यहाँ पे 3 फैंस आते हैं, तो यहाँ पे अलग से 6 फैंस का यूज़ किया है इस वाले बिल्ड के अंदर। काफ़ी अच्छा खासा लुक और एयर फ्लो दोनों ऐड कर देते हैं हमारे इस बिल्ड के अंदर ये फैन किट्स। जो इस बिल्ड का केस है वो है लियानी का O11 डायनामिक XL ROG एडिशन, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा कमाल का लगता है। ड्यूअल टावर केस है एंड बहुत ज़्यादा स्पेस है इसके अंदर, आप अपने हिसाब से बिल्ड कर सकते हो इस केस के ऊपर। और बहुत ज़्यादा एक मॉड्यूलर केस बोल सकते हो आप, बहुत ही ईजी टू बिल्ड है। और लुक भी इस केस के अंदर जो आता है ना, वो बहुत ही कमाल के लेवल का आता है। और एक और जो चीज़ यहाँ पे कस्टमाइज करने के लिए यूज़ कर रहे हुए हैं लियानी का स्टीमर प्लस V2, एक 24 पिन का पावर कनेक्टर, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। और ये भी RGB से मतलब भरा हुआ है, देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, काफ़ी ब्राइट है। तो ये थे गाइस सारे के सारे कंपोनेंट्स। अब आप आगे देखो कि कैसे हमने इस पीसी को बिल्ड किया है और इसके सिनेमैटिक्स वगैरह सब कुछ। लेट्स बिगिन।
गाइस ये था हमारा आज का 1.6 लाख रुपीज का पीसी बिल्ड। अगर आपको वीडियो पसंद है, वीडियो को करना है लाइक, साथ ही चैनल को करना है सब्सक्राइब। और अगर आपको ऐसे वीडियोस देखने पसंद है, आपको ये वीडियो पसंद है, कैसा लगा, सब कुछ बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। और आप किसी दूसरे बजट के ऊपर पीसी बिल्ड वीडियो देखना चाहते हो, हमें बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। अगर आप इंटरेस्टेड हो गिवअवेज के अंदर पार्टिसिपेट करने में, तो आप हमारे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे लाइक कर दीजिए, हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए। वहाँ पे भाई आपको गिवअवे एंड ऑफर से रिलेटेड अपडेट्स मिलते रहते हैं, तो जाइए एंड फॉलो कर लीजिए। बस मिलता है आपको अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।